हेलो फ्रेंड्स, ये हूँ मैं आपकी दोस्त श्रुति। और मैं अभी एक ट्रिप पे गई थी जो कि है हिमाचल गिरिगंगा। और महासू देवता के 3 मंदिर हैं, तीनों मंदिर होते हुए हम वहाँ गए। ये रास्ता था गिरिगंगा का और बहुत ही खूबसूरत देवदार के पेड़ों से चलता हुआ एक रास्ता है। आप यहाँ पे ट्रैक करके भी जा सकते हैं। और ये था मंदिर। मंदिर के सराउंडिंग में गिरिगंगा है, जो कि ऊपर देवदार के वृक्ष हैं बहुत बड़े बड़े। वहाँ से कहीं से ये पानी आता है और मंदिर को सराउंड करता है। बहुत ही खूबसूरत लोकेशन है, ये देख सकते हो आप। देवदार के पेड़ हैं यहाँ पर। और एक और छोटा सा ये मंदिर था मिलती काफ़ी है ऊपर पब्बर हाइट नदी पे। से और और ये फिर यहाँ से वापसी का बहते हुए है। यमुना टॉस का नदी पार्ट है, बन ये जाती टॉस है। नदी पब्बर नदी आती है हिमाचल से, वहाँ पे मिक्स होती है और फिर यमुना नदी बन जाती है। बाय बाय।